वो आज मौसम है बड़ा मेहमान है। ये अरे ये क्या भाई, ये तो खून है। कहीं मुझे टीवी तो नहीं है यार। दोस्त को फ़ोन करता हूँ मैं। यार हेलो यार, मैंने आज देखा तो मेरे हाथ पे खून लगा हुआ था। हाँ, मुझे लग रहा है यार मुझे टीबी है। टीबी की निशानी होती है ना ये। हाँ चलो ठीक है। चलो नेक्स्ट पेशेंट। सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी बोलें, क्या हुआ आपको? साहब मैं पूछना ये चाह रहा था कि मेरे जो है ना वो, मुझे लग रहा है कि जैसा मुझे टीबी है डॉक्टर। कल मैं बैठा हुआ था तो मेरे मुंह से खून मतलब आया, तो मैं अब क्या करूं, मुझे शक हो रहा है। अच्छा ठीक है, आपके अभी मैं चेकअप कर रहा हूँ। चेकअप कराएं फिर देखते हैं आपको, फिर मैं आपको कुछ टेस्ट भी लिख के दूंगा, आप वो करवाइएगा, ठीक है? जी जी। अच्छा, आपके टेस्ट तो मैंने कर लिए, सिम्टम्स वगैरह भी चेक करे मैंने अभी आपके। तो ये कि आपके इतने ख़ास आ नहीं रहे, लेकिन फिर भी मैं आपको टेस्ट लिख के दे रहा हूँ। ये टेस्ट आप जो है करवा लें किसी भी लैब से, और ये कि फिर रिपोर्ट कीजिएगा मेरे पास, मैं आपको फिर देख के बताऊँगा। ये टेस्ट बताएंगे आपको है या नहीं। ये लंग्स का भी है इसमें और दूसरी भी चीज़ों का। ये लंग, ठीक है। और कल जैसी ही रिपोर्ट्स आती हैं आप फ़ौरन आएगा। ठीक है डॉक्टर साहब, मैंने ये ले लिया, मैं अभी इसका टेस्ट करवाता हूँ। ठीक है, थैंक यू। ओके, वेलकम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। ये ले सर डॉक्टर साहब, और ये आपका पर्चा जो आपने दिया था। यस, ये भी दीजिए आप मुझे। ठीक है, मैंने ले लिया आपका ये। जी डॉक्टर साहब, आपकी रिपोर्ट्स तो क्लियर हैं, आपके जो है लंग्स वगैरह का तो कोई मसला नहीं लग रहा। अच्छा डॉक्टर साहब, फिर क्या मसला हो सकता है? ये खून वगैरह ये हो सकता है, माइट बी पॉसिबल कि आपका जो है स्टमक का कोई प्रॉब्लम हो या जीआई में कोई प्रॉब्लम हो ओवरऑल, उसकी वजह से कुछ अल्सर्स वगैरह हो, तो हो सकता है पॉसिबल। या ये है कि आपकी मेडिसिन वगैरह की किसी वजह से, तो पहले तो आप अपने फार्मासिस्ट से कंसल्ट कर लें, क्योंकि अगर नहीं तो फिर आप दूसरी तरफ जाएंगे, यानी एंडोस्कोपी वगैरह होगी उसकी आपकी पूरी अंदर की, जो कि काफ़ी लंबा प्रोसीजर है। उसके लिए आपको बाकायदा अलग से अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा और हॉस्पिटल में करवाना होगा सारा, उसका पूरी स्कोपी करनी है और उसकी फिर रिपोर्ट्स आपने मुझे देनी है, ताकि मुझे पता चले आपका क्या हुआ है और फिर हम आगे ट्रीटमेंट लेके चल सकें। पहले आप अपने फार्मासिस्ट से कंसल्ट कर लें अगर ये कोई ऐसा मसला है, वरना आपकी डायरेक्ट जो है स्कोपी होगी, एंडोस्कोपी पूरी आपकी जीआई की, पूरी जीआई की, ताकि पता चले कि कोई अल्सर्स वगैरह हैं या कोई और मसला है उसके अंदर। अमूमन ये हो सकता है कि अल्सर्स की वजह से। तो आप अपने फार्मासिस्ट से कंसल्ट करें पहले, फिर मेरे पास रिपोर्ट करें, ठीक है? आई एम रेफरिंग टू योर फार्मासिस्ट। ये लीजिए, उनको ये दे दीजिएगा, दिखा दीजिएगा। चलिए ठीक है, मैं अभी अपने फार्मासिस्ट से कंसल्ट करता हूँ। ठीक है, ओके सर, थैंक यू। यार हेलो, मैं आज गया था क्लिनिक, तो वो बोल रहे हैं कि आप तो टीवी नहीं है। यार वो फिजिशियन बोल रहा है कि फार्मासिस्ट से कंसल्ट करें। जी, अच्छा। हाँ, वो तो रिपोर्ट्स तो क्लियर है, वो यही बोल रहे हैं कि मतलब यानी कि कोई भी नहीं है।
सही, चलो ठीक है, मैं फिर अभी अपने फार्मासिस्ट से कंसल्ट करता हूँ। आज जाना है और जाते ही फार्मासिस्ट के पास जाना है। आज क्या मसला हो रहा है आखिर। चलो, अस्सलाम वालेकुम। मुझे मेरे फिजिशियन ने आपके पास रेफ़र किया है। डॉक्टर, ये है कि मुझे वो बोल रहे हैं कि आपसे मुझे लग रहा है कि जिस तरह मुझे फ़ील होता है जिस तरह मुझे टीबी है, तो आप मुझे प्लीज़ बता दें कि क्या मसला हो सकता है। वो बोल रहे हैं कि ड्रग्स वगैरह का है। तो आपकी जो है मैंने देख ली रिपोर्ट, वो ये थी कि आपको कुछ नहीं है, आप एसिड्स बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, यानी एस्प्रिन आप बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपको जो है ये ब्लीडिंग हो रही है बहुत ज़्यादा। आपसे कोई और डॉक्टर था जिससे आपने हार्ट के लिए थे? जी जी, अच्छा, आपने यानी उसी से लिए, ठीक, यानी आपने उनसे पहले लिया था, फिर आपने दूसरे अपने करीब के क्लिनिक डॉक्टर से आपने बात की? सही। हाँ, मैं था पहले, तो मैं लेता था, एस्प्रिन ले रहा हूँ मैं बहुत ज़्यादा, लेकिन कभी ये है कि मुझे बुखार वगैरह हो जाते हैं कुछ इस तरह के, तो उसमें भी मैं एस्प्रिन ले रहा होता हूँ। आपका ये था कि आपकी अब काफ़ी हालत अच्छी हो गई है और आपको वो डोज़ नहीं चाहिए। तकरीबन आपकी डोज़ एडजस्टमेंट मैं आपको कर दूँगा। आप ही तकरीबन आधी आपको अब लेनी है, आपको अब ज़्यादा नहीं लेनी, आपको अब उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब आप बहुत ज़्यादा उसकी ले रहे थे ज़रूरत, आप एक्स्ट्रा भी ले रहे थे उसमें, आपने बताया जिसमें, तो ये कि आप दूसरी चीज़ों के लिए भी आप ले रहे थे, तो ये कि आपके ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। तो कोशिश करें आप इसको कम से कम करें, और जब भी कोई ऐसी मेडिसिन वगैरह यूज़ करें तो आप अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल से लाजमन पूछ लिया करें, ठीक है? ठीक है, तो आप टेंशन नहीं लें, यू आर ऑलरेडी फाइन, आपको कोई टीबी वगैरह नहीं है। जी, सही। अच्छा, मैं समझा खून आया, तो उस खून की वजह से मैं डर गया कि शायद है। अच्छा, ये मेडिसिन, यानी कि ये मेडिसिन ज़्यादा यूज़ करने की वजह से हुआ। ठीक है, आप मुझे दे दिएगा डोज एडजस्टमेंट वगैरह, मैं उसको कर लूँगा। सही, थैंक यू डॉक्टर। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त अब्दुल राफी। इस वीडियो में मैंने एक केस कवर किया है जिसमें जो पेशेंट होता है वो उसको एस्प्रिन इंड्यूस्ड जीआई ब्लीडिंग हो रही होती है, जबकि वो अपने आप को टीबी का मरीज समझ रहा होता है। सिर्फ इस वजह से कि उसके खांसी में उसको खून आ जाता है, तो ये समझता है कि मैं शायद मुझे टीबी हो गया, जबकि उसके बाद उसको जो है वो गाइडेंस उसको सही मिलती है उसके दोस्तों की वजह से, जिसकी वजह से वो फ़ौरन अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल है उनसे कंसल्ट करता है और उसका मसला हल हो जाता है कि ये आपको टीबी नहीं हुआ, आपको एक ड्रग इंड्यूस एस्प्रिन से आपको जीआई ब्लीडिंग हुई है, बहुत सीवियर कि आपने बहुत ज़्यादा उसका एब्यूज़ किया है, इस वजह से। तो ये इसमें टोटली कवर हुआ था। अच्छा, इससे हमें सीखने को क्या मिलता है, इस वीडियो का मैसेज क्या है? वो पहला तो ये कि हमें सेल्फ डायग्नोसिस नहीं करना चाहिए खुद से। बाज़ औक़ात हम समझ रहे कुछ होते हैं लेकिन होता कुछ और है। जिस तरह यहाँ पे ये जो पेशेंट थे उन्हें जीआई ब्लीडिंग थी एस्प्रिन से, दवाई से, लेकिन उनको क्या होता है कि उनको टीबी है। तो इसमें एक तो ये कि कभी भी सेल्फ डायग्नोसिस नहीं करना चाहिए। दूसरा ये कि हमेशा अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को इन्वॉल्व करें अपनी हेल्थ में, क्योंकि हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स बहुत ज़्यादा एसेंशियल होते हैं हमारी हेल्थ के लिए और हम उनके बगैर नहीं कर सकते। खासतौर फिजिशियन और फार्मासिस्ट तो बहुत ज़्यादा, ये दोनों एक एज अ टीम होते हैं जो आपके वर्क करते हैं और आपके वेलफेयर के लिए। हमें इन दोनों के साथ कंसल्ट रहते रहना चाहिए, ठीक? तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से फ़ायदा हुआ होगा। थैंक यू।